वालेकुम गाइस, हाउ आर यू। तो जी आज का ब्लॉग करते हैं शुरू। ਆਪਾਂ जी 5 दिन तो बाद ਦੀ सिचुएशन ਆਲਮੋਸਟ पानी क्लियर हो गया, बस थोड़ा थोड़ा ही आ गया है थले। बाकी बिग रिस्पेक्ट है यूए गवर्नमेंट वास्ते जिन्होंने इन्नी जल्दी इस पानी को मतलब क्लियर कर लिया। अगर किसी और कंट्री से होंदा तो मुश्किल से इन्नी जल्दी क्लियर करना। माशाल्लाह वेरी काइंड पीपल, यूएई गवर्नमेंट एंड यूएई पीपल, वेरी वेरी बिग रिस्पेक्ट। और फिर यही नहीं, सबको फूड भी प्रोवाइड कर रहे हैं। जिधर जिधर पानी की वजह से लोग मुतासर हुए हैं वहाँ पे फूड भी उन लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं सभी को। मतलब रिस्पेक्ट है यार उन लोगों के लिए। मतलब वो सिर्फ हर किसी के बारे में सोचते हैं कि लोग इधर काम करने की गर्ज से आए हैं तो उनको कोई तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। तो वो लोग जो हैं मतलब रिस्पेक्ट भी करते हैं और लोगों को हर चीज़ जो है वो प्रोवाइड भी करते हैं कि किसी को कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए। वो खुद पानी में जा कर लोगों को फूड प्रोवाइड कर रहे थे। मतलब इतने रहम दिल और जिंदा दिल लोग हैं यहाँ पे। अभी गाड़ियाँ लगी हुई हैं, जो गाड़ियाँ को ख़राब हुई हैं किसी की, तो रिकवरियाँ लगी हुई हैं, गाड़ियों को लेने आई हैं, गाड़ियों को लेके जा रहे हैं वर्कशॉप को। ये रिकवरी आ गई है, किसी गाड़ी को लेने आए हैं वर्कशॉप लेके जाने के लिए।